विलेज की बिजली चली गई। हर तरफ गहरा अंधेरा छा गया। बेबी कैट बॉय और गर्ल डरकर इधर उधर देखने लगे। छोटे बच्चे रोने लगे और विलेजर्स परेशान हो गए। तभी बेबी कैट गर्ल को पुराने बॉक्स में छोटा सा लैंटर्न मिला। बेबी कैट बॉय ने उसे ध्यान से जलाया और अचानक वार्म गोल्डन लाइट चारों तरफ फैल गई। बेबी कैट बॉय लैंटर्न लेकर पूरे विलेज में चलने लगा। जहाँ जहाँ वो जाता लोगों के चेहरे पर मुस्कान आ जाती।